नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल द इंडियन वेज वर्ल्ड में। आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि कैसे बनाएं इम्यूनिटी पावर बढ़ाने वाला आयुर्वेदिक काढ़ा, जो आपके शरीर के रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है और कोरोना जैसी घातक बीमारियों से बचाता है। और सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार में भी ये काढ़ा बहुत लाभदायक है। तो आइए देखते हैं कैसे बनता है ये काढ़ा। इसके लिए आपको सबसे पहले 2 इलायची, 10 से 15 काली मिर्च, 2 लौंग, 1 तेज पत्ता, थोड़ा सा अदरक। यहाँ पे मैंने अदरक ज़्यादा लिया है, लेकिन इसमें 1 इंच ही अदरक का टुकड़ा डलेगा। थोड़ा सा गुड़ नहीं भी डालेंगे तो भी चलेगा, लेकिन जो लोग बिना मीठे के ये काढ़े को नहीं पी सकते वो गुड़ ज़रूर डाल लें। 6 से 7 तुलसी के पत्ते। तो चलिए देखते हैं कैसे बनेगा ये काढ़ा। सबसे पहले एक बर्तन रखेंगे और उसमें 1 गिलास पानी ऐड करेंगे और ये पानी में 2 लौंग, 1 तेज पत्ता और ये तुलसी के पत्ते, इनको आप थोड़ा तोड़ के डालेंगे ना तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसमें इसका स्वाद ज़्यादा जाएगा, अच्छे से भिन जाएगा इसके अंदर तुलसी के पत्ते। उसके बाद ये गुड़ और उसके बाद अदरक को घिस के या फिर खलबट्टे में कूट के डाल दीजिए। इलायची को भी थोड़ा सा कूट के डाल दीजिए। काली मिर्च को भी दरदरा कूट के डाल दीजिए। अब इस काढ़े को तब तक पकाना है जब तक ये आधा ना हो जाए। ये देखिए आप, ये पकते पकते आधा हमारा हो गया है। अब इसको एक कप में हम छान लेंगे। ये काढ़े को आप दिन में 2 से 3 बार बना के पिए, खुद भी पिए और अपने परिवार को भी पिलाएं। मेरा आपसे अनुरोध है कि आप इस महामारी के समय में अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए ये काढ़ा ज़रूर पिएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए वीडियो के साथ।